बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम ये डिज़ाइन बनाएंगे। उसके लिए हमें एक प्रकार यानी कंपास की ज़रूरत पड़ेगी। ये हम कंपास के साथ इसको बनाएंगे और उसमें कलर भरेंगे। सबसे पहले हमने एक दायरा बनाना है, जितना कि हमें चाहिए पूरा एक दायरा बनाना है। उसके बाद हमने इस दायरे के ऊपर बराबर 12 निशान लगा देने हैं, 12 निशान। और उसके साथ फिर हम इसको एक प्रकार के साथ ही हम इसका डिज़ाइन बनाएंगे और बाद में उस डिज़ाइन में हम इसको अलग-अलग कलर भरेंगे। कलर इसमें हम 2 ही यूज़ करेंगे। आप जितने चाहें ये बना सकते हैं, जितने कलर में बनाना चाहें 2 भी कर सकते हैं, 3-4 कलर, जितना भी आप चाहें वो कलर ज़्यादा या कम बना सकते हैं। और ये डिज़ाइन आमतौर पर पंखों के साथ छत के ऊपर सीलिंग वाले पंखे जो होते हैं, सीलिंग फैन के साथ बनाया जाता है। मार्किंग पूरी करने के बाद हमने इसका कलर शुरू कर दिया है। पहले हम इसके जो साइड वाले कोने हैं उनको एक कलर लगाएंगे, फिर उसके अंदर दूसरा कलर लगाएंगे। इस तरह तरतीब से हम इसके अंदर कलर भरते जाएंगे।